ही ना पड़े और तुम खुद ही समझ जाओ। अगर ऐसी बात है तो मुझे तुम्हारी भी कोई जरूरत नहीं। क्या तुम अपने दोस्त का इंतजार नहीं कर रहे? मेरी खुशबू से वो चुटकियों में चला आएगा। ओ, ये खुशबू नहीं, बदबू है। तुम्हें कुछ नहीं पता। मेरी जादुई खुशबू से कोई दूर नहीं रह सकता। वो अपने आप मेरी तरफ खींचे चले आते हैं। क्या तुम्हें मेरी बातों पर यकीन नहीं? अच्छा, ये बात है, खींचे चले आते हैं। कुछ भी बकवास करते हो। मैंने कहा था ना, वो अपने आप चला आएगा। तो तुम सच कह रहे थे? चलो, अच्छा है। ये तो नाजा ही